एक गांव में एक किसान रहता था जिसके पिंजरे में एक बहुत बड़ा रंग बिरंगा तोता पलता था। उसके पंख लाल, नीले, पीले, इंद्रधनुष जैसे चमकते थे। किसान रोज उससे बातें करता और उसे दाना खिलाता। एक दिन किसान की फसल पर चिड़ियां टूट पड़ी। वो परेशान हो गया। तभी उसने अपने रंगीन तोते को देखा और पिंजरा खोल दिया। तोता जोर से टू टू करता हुआ खेत में उड़ गया। उसकी तेज आवाज से सारी चिड़िया डरकर भाग गईं। किसान की फसल बच गई और बड़ा रंगीन तोता खुशी से किसान के कंधे पर बैठ गया। लेकिन अभी तक आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।